जिस घर में औरत की आवाज ऊंची हो और वह हर वक्त चिक-चिक करती रहे, वहां सुकून और खुशियां महज मेहमान बनकर चली रहती हैं। जब औरत की जुबान में मिठास की बजाय कड़वाहट आ जाती है, तो प्यार घुटन में बदल जाता है और रिश्तों में दरारें आने लगती हैं। घर के लोग शांति के लिए तरसने लगते हैं, बच्चे डर के माहौल में जीने लगते हैं और पति खामोशी में सुकून खोजने लगता है। औरत घर की रूह होती है। अगर उसकी आवाज में मिठास हो तो पूरा घर स्वर्ग जैसा बन जाता है, लेकिन जब वह गुस्से या शिकायती लहजे में बोलती हैं तो घर जल्दी ही नरक बन जाता है। इसलिए याद रखिए, घर का माहौल और रिश्तों की खुशहाली आपकी बातों पर निर्भर करती है, न